मैं प्रियांशु शुक्ला एक बार फिर से आपका एग्ज़ाम विजन पे स्वागत करता हूँ। तो इस और सभी जितने एस्पायरेंट्स हैं सबको हैप्पी न्यू ईयर। आने वाला साल आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा बीते, सबको एक सरकारी नौकरी मिल जाए, सबके परिवार में खुशी आए। मैं यही भगवान से दुआ करूँगा आप सबके लिए। और इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि अभी एसएससी सीएचएसएल का स्कोर कार्ड आया है, टीयर 2 का रिजल्ट भी आया है, तो उसमें मेरा हो गया है टीयर 2 के रिजल्ट में। उसके बाद जो उसका फाइनल स्कोर कार्ड जारी किया गया है एसएससी के द्वारा, वो मैं शेयर करूंगा इसमें। और आप लोग बताइएगा कि इतना स्कोर फाइनल सिलेक्शन के लिए काफ़ी है या नहीं। तो आप लोग को पता ही होगा, टीयर 1 में मेरा जो मार्क्स था वो 153 पॉइंट समथिंग था, और टीयर 2 में जो इन्होंने नंबर दिया है वो 67 नंबर दिया है। तो आपको मैं दिखाऊंगा अपना स्कोर कार्ड भी, ये आप देख सकते हैं। टीयर 1 में है मेरे 153.8096 और टीयर 2 में है 67। तो कुल मिला करके 220 नंबर फाइनल बन जाते हैं। तो लास्ट ईयर जो कट ऑफ गई थी वो ईडब्ल्यूएस की 208 नंबर शायद गई थी, और यूआर की 218 नंबर गई थी। और पिछली बार वैकेंसी भी 4000 कुछ थी, और इस बार वैकेंसी 6072 वैकेंसी है। तो इस बार वैकेंसी भी पिछली बार की कंपेरिजन में ज़्यादा है। तो यही लगता है हमें कि अगर मैं टाइपिंग देने जाऊं तो फाइनल सिलेक्शन हो सकता है, पर मैं इसका टाइपिंग स्किप कर रहा हूं। आप लोग को पता होगा मेरा सिलेक्शन पहले से ही एनटीपीसी में स्टेशन मास्टर के पोस्ट पे हो चुका है। तो ये उससे ज़्यादा ग्रेड पे की है, तो इसलिए मैं उसको देने नहीं जाऊंगा। और एक सीट बचेगी भी इससे, जिससे किसी भी बच्चे की जो ज़रूरतमंद है उसके घर में एक सरकारी नौकरी आएगी और उसके परिवार में खुशी होगी। तो यही था इस वीडियो में। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। और हमारे चैनल को भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो और शेयर भी कर दिया करो, जिससे और भी लोग को पता चल पाए कि सरकारी नौकरी की तैयारी कैसे करते हैं, और कुछ स्ट्रेटजी जानने के लिए। तो थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए। हैप्पी न्यू ईयर, हैप्पी न्यू ईयर सबको।